हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक रहेगा फोनिक साउंड्स। वीडियो में हम आज इसी टॉपिक को लेकर बात करेंगे। आजकल हर स्कूल के टीचर्स अल्फ़ाबेट्स को फोनिक साउंड के साथ ही सिखाते हैं, तो सभी पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि आप सभी अपने बच्चों को इसी तरीके से सिखाएं। ये जो पहले सिखाया जाता था A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल, वो आजकल नहीं चलता है, ओल्ड हो चुका है। तो प्लीज़ फोनिक साउंड्स के साथ ही सिखाएं अपने बच्चों को, जो कि आज वीडियो में बताया जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर सेफ एंड हेल्दी एट योर होम। टुडे वी विल लर्न अबाउट phonic sounds of alphabets. So now start. A, B, B, C, K, D, D, E, F, G, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. So students, you have to revise these phonic sounds at your homes. Thank you. Have a nice day. Stay home, stay safe, stay healthy.